हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों आज लाए हम ये चटपटा पास्ता फ्रम्स। दोस्तों यह नमकीन वाला यह फ्लेवर का आता है और यह बहुत ही टेस्टी और यमी ये स्नैक्स हैं दोस्तों पास्ता। और यह मात्र 5 रुपये का आता है दोस्तों। और यह गेम कंपनी का आता है और इसमें 50 ग्राम एक्स्ट्रा और बहुत ही इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा इसमें टेस्टी रहता है दोस्तों। तो आज इसका अनबॉक्सिंग करके देखते हैं कि इसमें हम भी आज इसका और टेस्ट करके देखेंगे और इसमें कितना इसमें पास्ता रहता है उसे भी देखेंगे। और इसमें देखिए दोस्तों इसमें 20 ग्राम इसमें रहता है पास्ता और प्लस करके इसमें 10 ग्राम फ्री इसमें रहता है फ्री दिया है। तो देखते हैं दोस्तों इसमें कितना है। और इसमें टोटल 30 ग्राम इसमें ये पास्ता है और दोस्तों ये मात्र 5 रुपये का आता है दोस्तों। तो आज इसका हम अनबॉक्सिंग करके देखते हैं कि इसमें इसका टेस्ट कैसा है, इसमें कितना इसमें पास्ता है। तो इसका चलिए हम अनबॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं कि इसका टेस्ट कैसा है और इसका कितना इसमें पास्ता है। तो दोस्तों इसको कर दिए हम इसको कट, देखते हैं कि कितना यम है और कितना क्रंची। देखिए दोस्तों बहुत ही इसमें बहुत ही ज़्यादा इसमें ये पास्ता है और बहुत ही ये यमी लग रहा है दोस्तों। देखिए और ये बहुत ही क्रंची है। वाह दोस्तों ये तो बहुत ही लालच आ जाने वाला ये पास्ता है। तो इसे हम टेस्ट करके देखते हैं कि इसमें कितना टेस्ट है। ओहो वाह दोस्तों बहुत ही टेस्टी और यमी है। तो दोस्तों यह पास्ता बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। तो दोस्तों आप लोग भी कभी टेस्ट किए होंगे तो हमें कमेंट करके बताइए और आपको टेस्ट कैसा लगा उसे भी बताइए। तो दोस्तों ये बहुत ही अच्छे और बहुत ही स्वादिष्ट हैं। तो दोस्तों आप भी ये खा सकते हैं और एक बार आप लोग खाकर भी देखिए और हमें कमेंट करके बताइए कि आप लोगों को कैसा लगा। तो दोस्तों ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, तो अगले मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में।